बिहार में मतदाता जागरूक बने या ना बने, लेकिन कुछ बीएलओ तो बेफिक्र होकर नींद में मशगूल हैं। पटना सिटी से सामने आई ये तस्वीर ने वोटर रिवीजन प्रक्रिया की गंभीरता पर सवाल खड़ा कर दिया। जहां एक तरफ निर्वाचन आयोग पूरे प्रदेश में मतदाता सूची के सुधार और नए नाम जोड़ने का अभियान चला रहा है, वहीं दूसरी तरफ जिम्मेदार बीएलओ अपनी ड्यूटी के दौरान आराम से बैठी मिली और स्कूल में नींद के मजे लेते नजर आई। पटना सिटी से ये चौंकाने वाली खबर सामने आई, जहां मतदाता सूची पुनरीक्षण कार्य के दौरान नियुक्त बीएलओ अपने कर्तव्यों से लापरवाह पाई गई। बिहार तक की टीम जब मौके पर पहुंची तो एक बीएलओ स्कूल में कुर्सी पर बैठी मिली, जबकि दूसरी आराम से सो रही थी। हेलो, इसको बंद कीजिए। पापा का लाइन पे रहिए। आप अपना काम कीजिए। तो सोई हुई है, उठा दीजिए। आप लोग बीएलओ कौन है? हाँ तो बस हो गया, वही काम है, उसी के लिए हम न्यूज़ बना रहे हैं। अभी बीएलओ हैं। जैसे ही उनसे इस लापरवाही को लेकर सवाल किया गया, महिला बीएलओ घबराकर उठी और कैमरा देखते ही वहां से भागने लगी। इतना ही नहीं, उन्होंने अपना नाम तक बताने से इनकार कर दिया। आप लिए हैं अपने परमिशन बिना के चल से परमिशन लेके आइए। काय का परमिशन लेते हैं? एकदम आप जाके पूछिए परमिशन देंगे कि नहीं देंगे। वो आप यहाँ बीएलओ हैं किस वार्ड के? 62 हैं? 62 62 वार्ड के। कौन सा नंबर है? क्या कौन सा नंबर है मैडम? आप सोई हुई थी यहाँ पर आके? आप लोग को घर घर जाना है जाके, तो आप लोग यहाँ पर सेंटर में बैठ के सोई हुई हैं। सोए नहीं है, कलेक्शन करने के लिए आए हैं, यहाँ रिपोर्ट देना था। आप लोग घर घर जाती हैं? हाँ बिल्कुल, रिपोर्ट देने के लिए आए हुए थे। चलिए ना। क्या नाम हुआ आपका? क्या नाम हुआ मैम? हैं? आप कौन हैं? हम बीएलओ हैं। हम भी इसी रूम में थे सर। अभी बीएलओ हैं। जी सर। इस रूम में वो सोई हुई थी महिला बीएलओ? इस रूम में सोई हुई थी बीएलओ? सोई हुई थी ना। आप लोग घर घर जाना है जांच करने के लिए, आप लोग यहाँ पर बैठे हुए हैं? नहीं सर, हम लोग को आ रहे हैं अभी साइन करके गई हैं लोग। हम लोग पहले मोहल्ला में आज बोल दिए हैं कि सुदर्शन मिश्रा कौन सा भी है बूथ सेंटर? 246। आपको बता दें कि इस वक्त पूरे बिहार में मतदाता सूची के पुनरीक्षण का कार्य चल रहा है, जिसमें नए वोटरों का नाम जोड़ा जा रहा है। पुराने और गलत नामों को हटाने या फिर सुधार की गुंजाइश दिख रही है। इस प्रक्रिया में बीएलओ की भूमिका बेहद अहम होती है। वो घर घर जाकर मतदाता फॉर्म भरवाते हैं, जानकारी जुटाते हैं और समय पर फॉर्म जमा करते हैं। ऐसे में यदि बीएलओ खुद ही ड्यूटी के दौरान सोती हुई मिले और जवाब देने से कतराएं, तो चुनाव आयोग की पूरी प्रक्रिया पर सवाल उठने लाजमी है। इस मामले ने निर्वाचन विभाग के कार्य प्रणाली पर भी सवाल खड़े कर दिए। क्या इस पर कोई कार्रवाई होगी? क्या ऐसी लापरवाही से चुनाव व्यवस्था प्रभावित नहीं होगी? फिलहाल स्थानीय प्रशासन की ओर से कोई आधिकारिक बयान नहीं आया, लेकिन ये मामला मतदाता अधिकार और निष्पक्ष चुनाव की प्रक्रिया को लेकर गंभीर चिंता जरूर पैदा करता है। पटना से राजेश झा की रिपोर्ट, बिहार तक।